বিরতির পর স্বাগত গণতন্ত্রের প্রধান উৎসব অর্থাৎ ভোট গ্রহণ পর্ব শুরু হয়েছে গোটা দেশ জুড়ে প্রথমে দেখা গেছে আশি ঊর্ধ্ব বৃদ্ধাদের ভোট গ্রহণ পর্ব শুরু হয়েছিল তারপরে যারা এসেন্সিয়াল সার্ভিসের সঙ্গে জড়িত তাদের আজ ভোট গ্রহণ প্রক্রিয়া চলেছে শিশু বিহার স্কুলে মোট বিয়াল্লিশ জন ভোটার আজ তাদের ভোট অধিকার প্রয়োগ করেছেন এবং বেশিরভাগই রয়েছে সাংবাদিকরা এ ব্যাপারে বিস্তারিত জানান রিটার্নিং অফিসার তথা পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা শাসক বিশাল কুমার তিনি কি বলছেন আজকের এই ভোট গ্রহণ পর্বকে কেন্দ্র করে শোনাব আজ শিশু বিহার হায়ার সেকেন্ডারি স্কুল পোস্টাল ব্যলেট চল রা এসেন্সিয়াল সার্ভিসেসমে আমার মেনলিশিয়াল সার্ভিসেজে রিলেটেড লোক হ্যাঁ আমার যে পত্রকার ভাই ভোট हैं और ऐसे ही कल जो तो जी गवर्नमेंट ऑफिशियल में पर्टिकुलरली पुलिस पर्सनल उनका कल और परसों होगा इसके साथ साथ इलेक्शन ड्यूटी सर्टिफिकेट भी इशू किया जा रहा है लगभग हमारे पास पैंतालीस से छियालीस फॉर्म आए हैं कॉमेंट उसके हिसाब से इतने ही ई सर्टिफिकेट जो भी इलेक्शन रिलेटेड पोलिंग पर्सनल हैं चाहे सेक्टर ऑफिसर हो चाहे एसएसटी की टीम हो चाहे वो पोलिंग के दिन वाले ड्यूटी ऑफिसर्स हों उन सबको ई सर्टिफिकेट इशू होगा इस ई सर्टिफिकेट्स के थ्रू वो किसी भी पास वाले पोलिंग स्टेशन पे जाके अपने वोट का इस्तेमाल कर सकते और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज तरीके से सुचारू रूप से ये पूरा प्रोग्राम एन और ए के थ्रू कराया जा रहा है और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे सभी पोलिंग पर्सनल अपने वोट का इस्तेमाल बहुत अच्छे से कर पाए इलेक्शन कमीशन जो इस तरह की ई डिस्ट्रीब्यूशन ई डी डिस्ट्रीब्यूशन जो प्रक्रिया है कैसा पोलिंग पर्सनल को सुविधा है ईडीसी सर्टिफिकेट से पोलिंग पर्सनल को बहुत सुविधा होती है खासकर जब हमारी जो कॉन्स्टिटेंसीज हैं वो बड़ी हूँ और जो भी पोलिंग पर्सनल हैं वो उसी कॉन्स्टिटेंसी के वोटर हों तो उससे वो डायरेक्टली बटन दबा के अपने वोट को दे सकते हैं और जो कई बार फॉर्म एक्सचेंज करने की जरूरत जो होती है पोस्टल बैलेट में तो उसका भी यहाँ प्रॉब्लम नहीं होती कई बार फॉर्म भरने पे ऑन स्पॉट भी ई सर्टिफिकेट इशू किया जा सकता है तो एक तरह से देखा जाए तो खासकर लोकसभा इलेक्शन में जो ई का माध्यम से जो वोट दिया जाता है उससे प्रशासनिक रूप से भी सुविधा होती है और जो पोलिंग पर्सनल है उनको भी काफ़ी सहूलियत मिलती है और मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे जितने भी पोलिंग पर्सनल हैं देवे सेटिस्फाइड विद दे हमारी जो सर्विस हम लोग ई के थ्रू जो एसेंशियल वोट चल रहा है कितने लोग आज से मतदान करें आज की जो लिस्ट है उसमें 42 लोगों ने इन रोल किया है तो लगभग बयालीस लोग भी मतदान करेंगे इसमें 90% परसेंट लोग हमारे जो पत्रकार और पत्रकारिता से रिलेटेड जो हमारे भाई बंधु हैं वो लोग ही আপনারা শুনলেন রিটার্নিং অফিসার তথা বলছেন ত্রিপুরা জেলা শাসক বিশাল কুমারের বক্তব্য তিনি বলছেন মোট বিয়াল্লিশ জন আছে তাদের ভোট অধিকার প্রয়োগ করেছেন যে ফর্মগুলি সাবমিট করা হয়েছিল সেই ফর্ম অনুযায়ী আজ বিয়াল্লিশ জন ভোটার তাদের ভোটাধিকার প্রয়োগ করলেন নেই একটি বিজ্ঞাপন বিরতি সঙ্গে থাকুন